हेलो दोस्तों, मैं हूँ ज्ञान और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपको जो है स्नैपचैट में साउंड नहीं रहा है, माना कि आप जो है स्नैपचैट एप्लीकेशन को ऑन करते हैं और यहाँ पर जो है कोई भी वीडियो को रिकॉर्ड करते हैं तो उसमें जो है साउंड नहीं आ रहा है, या फिर हो सकता है आपने कोई वीडियो जो है पहले से रिकॉर्ड कर रहा है तो उसमें साउंड नहीं आ रहा है, मतलब स्नैपचैट में साउंड नहीं आ रहा है। तो इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है, उसमें वॉइस नहीं आ रही, आवाज़ नहीं आ रहा है, म्यूजिक की आवाज़ नहीं आ रही, साउंड की आवाज़ नहीं आ रही। तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स आउट करेंगे, वीडियो में एंड तक बने रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं वीडियो को। स्नैपचैट में साउंड नहीं आ रहा है, इस प्रॉब्लम को फिक्स आउट करने के लिए क्या करना है गाइस, आपको सबसे पहले इस प्रॉब्लम को फिक्स आउट करने के लिए सबसे पहले आपको स्नैपचैट एप्लीकेशन को ऑन करना है। एंड जो ये प्रोफाइल वाला लोगो आता है इस पर क्लिक करके सेटिंग में जाएंगे और जाने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले तो नीचे स्क्रॉल करते हुए यहाँ पर आप यहाँ जाएंगे, क्लियर कैच में जाकर उसका क्लियर कैच कर लेंगे। इसके बाद में क्या करना है, यहीं पर आपको यहाँ पर जाना है, आपको नोटिफिकेशन के अंदर और यहाँ पर सभी नोटिफिकेशन को अलाउ अलाउ रखना है। अलाउ रखने के बाद दूसरा मेथड क्या करना है, आपको मोबाइल के सेटिंग में जाके ऐप्स में जाना है, ऐप मैनेजमेंट में जाके और यहाँ पर आपको जो है सर्च करना है स्नैपचैट। स्नैपचैट को सर्च करने के बाद स्टोरेज यूजेज को क्लियर करके उसका मैनेज स्पेस और उसको करना है फोर्स स्टॉप। इतना करने के बाद परमिशन में जाकर सभी परमिशन को यहाँ से अलाउ रखना है और माइक्रोफोन की परमिशन को भी यहाँ से अलाउ रखना है। अगर अलाउ है तो एक बार डोंट अलाउ करके अगेन अलाउ कर लेना है और बाकी सारी परमिशन को अलाउ रखना है। एंड इसके बाद में यहाँ पर मैंने नोटिफिकेशन ऑल परमिशन को अलाउ रखना है और यहाँ से बैक ले लेंगे। अब अगला मेथड क्या करना है, प्ले स्टोर में जाना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है स्नैपचैट और स्नैपचैट में जाके और यहाँ से स्नैपचैट एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है और इसको अपडेट कर लेंगे। अपडेट करने के बाद अब आपको क्या करना है, अपने मोबाइल के जो है साउंड को चेक करना है। तो अपने मोबाइल का साउंड वर्किंग करना चाहिए एंड अपने मोबाइल के पावर बटन को प्रेस करके अपने मोबाइल को रिस्टार्ट या रिबूट करके ऑन करना है। एंड ऑन करने के बाद अब आपको ट्राई करेंगे तो देखेंगे तो अब आपकी प्रॉब्लम पिक्स आउट हो जाएगी। आप आसानी से जो है स्नैपचैट में कोई भी वीडियो को बनाएंगे तो उसमें साउंड आसानी से आ जाएगा। तो इस तरह से आप अपनी प्रॉब्लम को पिक्स आउट कर सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना। थैंक यू वॉचिंग इन दिस वीडियो।